guys, welcome back to my YouTube channel. And today in this video, I am going to tell you about BTech admissions in Banasthali Vidyapeeth. So basically, Banasthali is the world's largest women's residential college, and it offers a four-year course called Bachelor's in Technology. And first of all, I would love to introduce my own self. I am Mansi Gupta, currently in the fourth year of BTech and pursuing computer science engineering. While I was 4 years back at the same stage, I also had similar questions like, should I go into Banasthali Vidyapeeth? Is there good placements or not? How many branches are there? What are the qualified faculty members are there or not? And a lot of more things like branches and then, internships, placements, what are the subjects that are there? So I thought, why not to help all of you, and when I know what it is there on the plate, why not to tell you all guys, right? So if you want to know all about things that happen in Banasthali, I've made a lot of videos on the same. You can go and check it out on hashtag all about Banasthali. And I have made all of the videos on different branches in Banasthali, and you'll get to know everything about it. Right, even if you're not able to get, go and comment down below. As far as I can help you, I'll do that. And also please don't forget to like this video, because this video is going to be so informational. After all, I've been experience of 4 years in computer science engineering, and also know about lot of other branches, because I have been a very active person who has been talking to a lot of other students in different companies in different branches, and I've gathered all of the information to this to make up this video. And I'm able to share it all of with you. And in today's video, since I'm gonna tell you about the BTech admissions in Banasthali Vidyapeeth, which is actually not just about one small thing, but it comprises about a lot of different things, right? So I've converted this whole chapter into two parts. That is part one of BTech admissions and part two of BTech admissions, which I'll just post it right after this one. In this video, I'll be going through all of those common related doubts that each student has before, going into a college, right? So I've curated all of those things into this, and I'll just start up with everything you might be thinking ki ab mujhe ye cheeze janni hai aur kya kya cheeze hai. Now, next one, action! So in this video, I'm going to tell you about certain things like the branches, the semesters that are there, fee structure in Banasthali of BTech, entrance examination kaise hota hai, the seats that are there, and the sample papers, right? So hum log sabse pehle branches ke bare mein janenge ki what branches do we have in Banasthali in BTech only. I'm specifically talking about BTech course. Abhe jaldi bol, kal subah Panvel nikalna. Now in BTech we have 7 core branches, right? Wo kaun si branches hain, we'll just see. We have computer science engineering, we have information technology, electronics and communication, electronics and instrumentation, chemical engineering, mechatronics and biotechnology. So when we talk about the technical branches, we have computer science engineering and information technology, right? And if we talk about electronics branches, we have electronics and communication and electronics and instrumentation. Now when we come about to the other three branches, that is chemical engineering, mechatronics and biotechnology, right? All of these branches are almost in all the college, but there is one single branch, that is mechatronics, which is not often being sound, and it's not there in any other college as well. These days IITs have started up with this branch as well. So what actually happened was, basically mechanical mein bahut zyada jobs nahi hoti thi girls ke liye. So what did Banasthali thought was, there was a branch which actually curated both of them, that is mechanical plus electronics. So in this branch you get to know about robotics and machines as well as electronics part as well, so that you can go and switch to electronic companies and sit over there as well, right?
right? This is a very good branch, and now IITs have also started up this branch called mechatronics, which is actually mechanical plus electronics. I hope that is clear. We have 7 crore branches. Technical mein computer science and IT, as I've already told you. So all of these branches are there in Banasthali in BTech. Now we come up to the next one. That is the semesters. Kitne semesters hote hain? So as you know that BTech is of 4 years, right? Ab 4 years ko, we have 6 months ka each one semester. So there will be total 8 semesters, right? Now out of these 8 semesters, jo aapke 7 semesters hote hain, wo to aapko college mein dene hote hain. That is, you study in college, you give the exam in college, and you pass a semester, right? Whereas one semester that we have over here is that जहां पर हम इंटर्नशिप करते हैं किसी कंपनी में. सो वी गो आउट ऑफ कॉलेज, डू इंटर्नशिप एट सर्टेन कंपनी, कम बैक, सबमिट अ रिपोर्ट ऑफ वट एवर यू डू डिड एट दैट कंपनी, एंड देन यू गेट मार्क्स ऑन दैट बेसिस, राइट? सो इन ये सारी चीजें काफी कॉलेजेस में होती हैं, वेर इन दे हैव 7 semesters इन कॉलेज एंड 1 semester आउटसाइड द कॉलेज. वेर काफी कॉलेजेस में सर नहीं भी होता है. इन सम ऑफ द कॉलेज वी हैव ऑल द 8 semesters देयर इन कॉलेज इज वेल, राइट? तो बनस्थली में ये वाला सीन है, और ये सारे ब्रांचेस के साथ है. नो मैटर व्हाट इज योर ब्रांच, सीएस, आईटी, ईसी, एमटी, सारे ब्रांचेस में 7 semesters आप कॉलेज में करते हो. नाउ इट डिपेंड्स कि आप 7th semester में बाहर जाते हो या 8th semester में आप बाहर जाते हो, बट इन ऑल 7 semester आपको कॉलेज में पढ़ना होता है और 1 semester आप बाहर जाते हो, राइट? जैसे सीएस वाली जो ब्रांचेस होती है, केवल सीएस, एमटी, ये सारी जो ब्रांचेस है वो 7th semester, मतलब कि 4th ईयर के 1st semester में बाहर जाती है इंटर्नशिप करने के लिए. और जो बाकी ब्रांचेस है जैसे ईसी हो गई, आईटी हो गई, ये सब 8th semester में जाती हैं कॉलेज में कंपनीज पे इंटर्नशिप करने के लिए, राइट? नाउ इट ऑल्सो डिपेंड्स दैट इज अभी कोविड की वजह से व्हाट हैपेंड वाज अ लॉट ऑफ कंपनीज वर जस्ट ऑनलाइन, दे वर वर्किंग ऑनलाइन, सो वी हैड टू वर्क ऑनलाइन विद देम एंड सबमिट अ रिपोर्ट इन द कॉलेज कि हमने क्या काम किया वहां पर, ऑन बेसिस ऑफ विच वी वर allotted the marks, right? Next we come up to the fee structure in Banasthali. Now in Banasthali we have semester wise fees, right? Abhi kya karte hain, sometimes what I have heard is that Banasthali is taking admission in this COVID time, jahan par ab wo aapse full 1 year ki fees lete hain, but the next time what they do is they take the fees of 6 months only, that is semester wise wo fees lete hain, right? So the beginning of each semester you have to pay the fees. Now the fees for 1 year is approximately 2,54,000. This is approximately, why I'm saying that is every year the fees changes. So as per 2021 this was the fees, but it's lump sum, राइट? मैं एग्जैक्टली नहीं पता कि व्हाट इज द फीस, बट इट्स लमसम इतना ही, राइट? नाउ लॉट ऑफ पीपल विल आस्क कि कॉलेज की वेबसाइट पे डिफरेंट फीस दे रखी है, और मैंने यहाँ पर डिफरेंट फीस बताई है. एक्चुअली में कॉलेज की वेबसाइट पे फीस अपडेटेड नहीं है, बट ये जो फीस है दैट आई हैव आस्क्ड फ्रॉम माय जूनियर्स कितनी फीस है, सो दे हैव टोल्ड मी दिस इज द लमसम फीस दैट दे पे. ऑल्सो अगर आप फॉर एग्जाम्पल इस 2022 में आप एडमिशन ले रहे हो या कोई भी ईयर में आप एडमिशन ले रहे हो, उस साल जो आपकी फीस होगी वही सेम फीस नेक्स्ट 4 ईयर्स की होगी, या नेक्स्ट 3 ईयर्स की होगी, आई एम सो सॉरी, राइट? फीस चाहे कितनी भी हर साल चेंज हो, बट एडमिशन आपने जिस साल लिया होगा उतनी ही फीस आपको पे करनी होगी. सो एज यू कैन सी, इफ यू इंटर इन टू बीटेक और उस वक्त आपकी फीस 2,54,000 है 1 ईयर की, स्टिल मल्टीप्लाइड बाय 4 ईयर्स उतनी फीस आपकी होगी पूरे बीटेक कोर्स की. ऑल्सो जो फर्स्ट ईयर होता है, जैसे कि आपने एंट्रेंस लिया बनस्थली में, उस समय आपको कुछ एडिशनल फीस भी देनी होती है, दैट इज द सिक्योरिटी मनी. वो बेसिकली आपकी सीट रिजर्व और आपके बनस्थली में किसी पर्टिकुलर कोर्स कंप्लीट करने के लिए दी जाती है, एंड व्हेन यू ग्रेजुएट फ्रॉम बनस्थली यू विल गेट द दैट पर्टिकुलर अमाउंट बैक, राइट? सो दिस इज द बेसिक फी स्ट्रक्चर. एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू दिस इज अ लमसम अमाउंट, इट्स नॉट द एग्जैक्ट अमाउंट, और हर साल फीस बढ़ती ही है, तो एज यू कैन एक्सपेक्ट इट टू बी, राइट? नेक्स्ट वी कम अप टू द एंट्रेंस एग्जाम. नाउ द एंट्रेंस एग्जाम डिपेंड्स अपॉन कि वो हो कौन से मोड में रहा है, राइट? कभी कभी एग्जाम्स ऑनलाइन में होते हैं, कभी ऑफलाइन में. व्हाट एक्चुअली हैपेंड वाज ड्यूरिंग द कोविड एग्जाम्स ऑनलाइन हुए थे फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम, बट उससे पहले क्या होता था, ऑफलाइन एग्जामिनेशंस होते थे. दैट इज बनस्थली में सेंटर्स पढ़ते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस में डिफरेंट डिफरेंट
स्कूल्स में, राइट? सो वेर एवर यू लिव, उसके नियरेस्ट कोई भी आपको एक स्कूल या कॉलेज चूज करना होता था, जिसको आपका सेंटर बोला जाता है, वहां पर जाकर आपको एग्जाम देना होता था. सो इट यूजली यूज टू हैपन इन कॉलेज एंड द स्कूल्स. पेपर्स बेसिकली जब ऑफलाइन होता था तब बेसिकली टू पेपर्स होते थे आपके. वन वॉज पीसीएम प्लस लॉजिकल रीजनिंग. पीसीएम स्टैंड्स फॉर फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ्स, एंड दैट वॉज लॉजिकल रीजनिंग एज वेल. तो अगर आपने बिट्स की प्रिपरेशन की होती है तो आपको लॉजिकल रीजनिंग काफी ज्यादा आता है, एंड अगर आपने जेई मीन्स मेन्स की और बोर्ड्स की प्रिपरेशन की होती है तो पीसीएम इज यू आर गुड टू गो विद, राइट? एंड द अदर पेपर दैट वी हैड when we had offline exams were the behavioral paper, wherein you normal behavior aapka pucha jata tha, that is are you comfortable in you know stormy weather, or are you comfortable in warm hot environment or not, are you good to wash your own utensils, because banasli mein aapko khud se apne bartan bhi dhone hote hain. So aise kuch kuch certain questions wo aapse poochte the. That is why we had both the papers, or evaluation dono ke paper ke basis pe hi hota tha. राइट, द अदर टाइम वॉज जब कोविड आया, कोविड की वेव आई, तो ऑफलाइन एग्जाम्स नहीं होते थे, ऑनलाइन एग्जाम्स होते थे, राइट? ऑनलाइन एग्जाम्स होते थे, और उस वक्त सिर्फ एक ही पेपर होता था. एज अ फास्ट माई जूनियर्स, उन्होंने बताया कि सिर्फ एक ही पेपर उनका हुआ था, एंड दैट वॉज पीसीएम प्लस लॉजिकल रीजनिंग ओनली, जहां पर उनको एक ऑनलाइन पोर्टल पे भेजा गया था. दैट इज यू हैड द यूजर आईडी एंड द पासवर्ड ऑफ अ सर्टन पोर्टल, जहां पर जाकर आपको अपना पेपर देना था. वहां पर पूरी प्रॉक्टरिंग थी, कैमरा ऑन, वॉइस माइक ऑन, आपको अपना फेस भी रोटेट नहीं करना था, इतना ज्यादा स्ट्रिक्ट था, और वैसे आपको ऑनलाइन पेपर हुआ था. अपार्ट फ्रॉम दिस, 12th के परसेंटेज भी बहुत ज्यादा मैटर करता है बनस्ली के एडमिशन में. ऑल्दो आई हैव मेड अ वीडियो सेपरेटली ऑन एडमिशन इन बनस्ली, सो मेक श्योर यू वॉच दैट वीडियो ऑल्सो बिफोर जस्ट यू नो फिलिंग अप द एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म. ऑल्सो अगर आप एस टी एस सी हैं तो आपके 12th का परसेंटेज डिफर करता है, दैट इज 60-40% इफ यू आर एन एस टी एस सी. बट इफ यू आर जनरल और ओ बी सी, बोथ सेम, देर इज नो ओ बी सी इन बनस्ली. सो if it is your 12th percentage is 60% in PCM, right? Next, the most common question jo hum sabse pucha jata hai ki what are the seats, how many seats are there. So approximately 2018 mein jab maine admission liya tha tab 1000 seats thi, but probably har saal seats kuch na kuch badhti jati hain. So it depends, ye total fees mein seats mein bata rahi hu. सो बेसिकली ये ब्रांच वाइज डिवाइड हो जाती है. अप्रोक्सीमेटली 250-300 सीट सी एस सी की होती हैं. उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट होती है, 100-150 या 100 सीट्स आई टी की होती हैं, देन 100 सीट्स ई सी की, और ऐसे करते करते बाकी सारे ब्रांचेस की भी. सबसे ज्यादा सीट्स कंप्यूटर साइंस की होती है, और उसकी डिमांड भी बहुत ज्यादा होती है, सिंस वी आर मूविंग अप टू द आई टी, राइट? और अगर मैं ऐसी बात करूँ तो सबसे जल्दी भी सीट सीएस की ही भर्ती है, उसके बाद आईटी की भर्ती है सीट्स, एंड देन ईसी की भर्ती है, ईआई की भर्ती है. बट अ लॉट ऑफ पीपल जिनको सीएस मिल भी रहा होता है वो भी मेकाट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स या केमिकल ब्रांच लेते हैं, बिकॉज दे हैव इंटरेस्ट इन दैट फील्ड, राइट? सो अगर आपको जिस भी फील्ड में इंटरेस्ट हो, जो भी आपको मन हो, आप वही फील्ड लो एंड एक्सप्लोर दैट फील्ड, एंड टू यू नो बहुत ज्यादा मेहनत करो उसी फील्ड में, और एकदम एक्सेप्शनल स्टूडेंट निकलो उस फील्ड में, दैट ओनली मैटर्स, राइट? बट काफी बच्चे पूछते हैं कि कितनी सीट्स होंगी, मेरी रैंक 400 है, मेरे को क्या सीट मिलेगी. दैट ओनली डिपेंड्स अपॉन नंबर ऑफ पीपल दैट आर टेकिंग अ पर्टिकुलर ब्रांच. सो फॉर एग्जाम्पल कभी ट्रेंड चेंज हो गया, जैसे अभी ट्रेंड कंप्यूटर साइंस का चल रहा है, क्या पता आगे जाके ट्रेंड मेकाट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स का आ जाए, राइट? तो वहां की सीट जल्दी फिल होने लगेंगी, तो शायद सीएस की फील्ड्स आपको सीट्स खाली मिल जाए. तो इट टोटली डिपेंड्स अपॉन द नंबर ऑफ पीपल आर अप्लाइंग. ऑल्सो इट डिपेंड्स अपॉन कि क्या आपके बनस्थली में और कोई यू नो कोई आपकी सिबलिंग्स या फिर आपकी मम्मी ने कभी भी पढ़ा हो बनस्थली में. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन दैट इज वेल, क्योंकि वो भी एक फैक्टर होता है एडमिशन के वक्त, राइट? उसके बारे में आई हैव ऑलरेडी टोल्ड अबाउट इन द एडमिशन वीडियो, वो आप जाकर देख सकते हो. नेक्स्ट इज द सैम्पल पेपर. सो लॉट ऑफ पीपल से कि हमें सैम्पल पेपर बनस्थली का मिल जाए, आपको कहीं पे भी जाकर सैम्पल पेपर मिल जाए. आई फ्रेंकली टेल यू
दैट बनस्ली का सैंपल पेपर कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है. तो जो भी लोग क्लेम करते हैं कि ये बनस्ली का सैंपल पेपर है, गो थ्रू दिस, इट इज ऑल नॉनसेंस. वो कुछ भी नहीं होता ऐसा. सब लोग अपने अपने पेपर्स बना रखे होते हैं. लेट मी टेल यू द वेरी ट्रूथ इज दैट बनस्ली में जो भी सैंपल पेपर्स अवेलेबल हैं है ही नहीं. पहली बात, कोई भी बनस्ली में सैंपल पेपर्स ऑफिशियली रिलीज नहीं करता है, राइट? और सेकेंडली, बनस्ली के इनिशियली पेपर्स जो होते थे वो पेन और पेपर पे होते थे, तो वहां से एकदम भी लीक होने का सवाल भी नहीं उठता है बनस्ली के पेपर्स. ऑल्सो वहां पे प्रॉक्टरिंग बहुत ज्यादा होती थी, तो ऑलमोस्ट सारे जितने भी पेपर्स होते थे बहुत ही सिक्योर्ड वे में लिए जाते थे. प्रॉक्टरिंग बहुत अच्छी तरीके से होती थी. और ऑनलाइन वर्ल्ड में भी कोई भी जगह पे आपको यू नो पेपर्स नहीं मिलेंगे. वो भाई, बहुत फ्रैंकली जब मैंने अपने जूनियर से पूछा, सो दिस वीडियो हैज बीन मेड इन कोऑर्डिनेशन विद माय जूनियर्स एज वेल, उन्होंने मुझे बताया कि इफ यू आर गुड एट पीसीएम, आपने बेसिक्स बोर्ड्स के पीसीएम करी है और बिट्स के लिए, या फिर आपने वैसे भी नॉर्मल यू नो लॉजिकल रीजनिंग पढ़ी हुई है, तो आप आराम से बनस्ली का पीसीएम और लॉजिकल रीजनिंग वाला पेपर निकाल लोगे. बट आपको थोड़ी मेहनत और थोड़ा एक बार रिवीजन की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी. थोड़ा सा मैथ्स और फिजिक्स शायद थोड़ा सा टफ लगे, बट इट्स इक्वल इनफ एंड इट्स वर्थ इट टू गेट इन टू दिस. रुको, जरा सबर करो। अभी भी मैंने काफी चीजों के बारे में नहीं बताया है, दैट इज योर यू नो प्लेसमेंट्स, फैकल्टीज एंड एवरीथिंग. तो अगर आपको उन सब चीजों के बारे में पता करना है एंड व्हाट इज द बेसिक स्ट्रक्चर, तो मेक श्योर दैट यू वॉच द नेक्स्ट वीडियो दैट इज कमिंग आउट, दैट इज बीटेक एडमिशंस पार्ट 2, जिसमें मैं आपको प्लेसमेंट्स के बारे में बताऊंगी, इंटर्नशिप्स के बारे में बताऊंगी, सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं वो बताऊंगी. ऑल्सो आई टेल यू अबाउट फैकल्टीज, अबाउट द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दैट वी गेट एट बनस्थली. समझ रहे हो, समझ रहे हो आप, समझ रहे हो। एंड या इफ इफ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज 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 हिट दैट लाइक बटन, सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल. आई एम श्योर दैट आई विल गेट यू अ लॉट ऑफ मोर कॉन्टेंट. अगर आपको किसी भी चीज के बारे में क्वेश्चंस नहीं क्लियर हैं, मेक श्योर यू कमेंट डाउन बिलो इन द कॉमेंट सेक्शन. आई विल हेल्प यू आउट इन द एवरी वे पॉसिबल. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग अप टिल द एंड. प्लीज टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स. बाय.